अरे वाह दोस्तों, ये देखो बेबी की फैमिली के कपड़े थोड़े गंदे हो गए हैं। ये देखो इनकी मम्मी के भी हो गए हैं। अरे मिनी ट्रैक्टर से चलो इनके लिए हम सरफ और साबुन लेने चलते हैं और जिससे अपने कपड़े धोएंगे। चलो बेबी बैठ जाओ। चलो चलो चलो, ये अच्छा काम करते हैं हम। आज बहुत मजा आएगा। चलो मिनी ट्रैक्टर, चलो मिनी ट्रैक्टर। अब देखो बेबी लेके आ गया है मिनी ट्रैक्टर को। और ये देखो यहाँ पे, अरे यहाँ तो बहुत सारे एनिमल हैं। चलो इस बैल को और सारे एनिमलों को इस डंपर में रख देते हैं। इसे बाद में लोड करेंगे दोस्तों और इन्हें हम जंगल में छोड़ के आएंगे। चलो इस चूजे को तो हम अपने पास रख लेंगे, बहुत प्यारा है। चलो मिनी ट्रैक्टर को देखो आगे चलते हैं हम। ये देखो बेबी की फैमिली के लिए जो को उनको ज़रूरत है। चलो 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 चलो, आज देखते हैं आज कितना मजा आएगा गेम में। वीडियो को एंड तक जरूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलो मिनी ट्रैक्टर चलो, बहुत बढ़िया। जोर लगाओ जोर लगाओ। ओहो ये क्या हुआ? अरे आगे शायद ब्रेकर आ गया है। ये देखो, चलो जोर लगाओ थोड़ा और उतार दो। पावरफुल हो मिनी ट्रैक्टर, तुम पावरफुल हो। चलो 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 चलो। ये देखो, ओहो ओहो ये देखो। अरे इस रैंप के ऊपर ये देखो 3 कार कैसे चल रही हैं और देखो आगे ढोलक वाली बिल्ली से रोक रही है कारों को। अरे इस ट्रक को चलो उतार देते हैं। देखो कितनी दूर चली गई, बहुत बढ़िया। चलो अरे ढोलक वाली बिल्ली तुम भी साइड हो जाओ। अब हम इन कारों को नीचे उतारेंगे। अरे तुम गिर कैसे गए? चलो चलो अब इस कार को हम उतारते हैं। देखो एक एक करके, बहुत मजा आएगा दोस्तों। ये देखो, अरे देखो रैंप के ऊपर से कितनी तेजी से उतर गई है। चलो दूसरी कार को उतारते हैं। ये देखो ये भी उतर गई है। अरे वाह कितना मजेदार है ना दोस्तों। ये देखो तीसरी कार है। अरे नहीं, ये तो गिर गई है। चलो कोई बात नहीं, इसे उठा देते हैं और इसे थोड़ा आगे चला देते हैं। और ये देखो, अरे बुलेट ट्रेन आ गई है। चलो इस पटरी पे से उतारो मिनी ट्रैक्टर, इसकी पटरी पे से उतारो। चलो आराम से उतारना, आराम से। अरे थोड़ा जोर लगाओ, जब भी तो उतरेगी, ऐसे नहीं उतरेगी। अरे ये तो खराब हो गया मिनी ट्रैक्टर। चलो डंपर को लेके चलते हैं, डंपर वाला इसकी हेल्प करेगा। चलो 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 डंपर लेके आ जाओ डंपर। ये देखो डंपर को हमने उतार दिया है और इसमें बहुत सारे एनिमल हैं। चलो इस डक को भी डंपर के अंदर डाल देते हैं। अब ये मिनी ट्रैक्टर को खींचेगा। अरे ढोलक वाली बिल्ली तो रह गई थी। चलो इसको भी डंपर में डाल देते हैं। चलो डंपर अब आगे चलेगा। इस डंपर का पहिया कहाँ चला गया है, लेकिन उसके बाद भी ये पावरफुल है दोस्तों। ये देखो, चलो डंपर खींचो, इस मिनी ट्रैक्टर को खींच दो। बहुत बढ़िया। चलो हमने डंपर को बांध दिया है मिनी ट्रैक्टर से। ये देखो, अरे क्या हुआ? ओहो ये देखो डंपर पावरफुल होता है दोस्तों। ये देखो बहुत बढ़िया। चलो चलो चलो, डंपर ने अपना काम कर दिया है और मिनी ट्रैक्टर को ये लेके आगे आ गया है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो बेबी की फैमिली के पास हम आ गए हैं। ये देखो, अरे वाह इनकी मम्मी बड़ी खुश है क्योंकि इनका बेबी इनके लिए सामान लेके आ गया है। अब ये देखो, अब ये नहाएंगे इससे और इनके कपड़े थोड़े गंदे हो गए तो ये धो लेंगे उससे। बहुत बढ़िया। चलो आज के गेम में इतना अच्छा लगा मुझे तो, बहुत बढ़िया। चलो इस ढोलक वाली बिल्ली को यहाँ पे उतार देते हैं और देखो ये चूजा है, इसे भी यहाँ पे उतार देते हैं। अरे वाह ये तो बहुत अच्छा डांस करके दिखाता है। ये देखो कितना प्यारा डांस कर रहा है। ये देखो, चलो ये इनकी फैमिली के पास ही रहेगा और बाकी जानवरों को हम थोड़ा साइड में उतारेंगे क्योंकि ये भूखे हैं। इन्हें भी हम कुछ दे देंगे बाद में। बहुत बढ़िया। ये देखो बैल है, इस बैल को भी यहीं रख देते हैं क्योंकि ये इनका बैल था और ये चला गया था वहाँ पे। बहुत बढ़िया। चलो सारे एनिमल को यहीं उतार दिया है मैंने। ये देखो दोस्तों कितना मज़ा आया गेम में। चलो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे हम आपसे।